सभी को नमस्कार। मैं डॉक्टर अंजू मल्होत्रा, आपकी होम्योपैथ, आप सबका स्वागत करती हूँ। आज हम बात करेंगे स्नीजिंग पर, छींकों पर। उन छींकों की नहीं जो घर से निकलते वक्त या किसी इंपॉर्टेंट काम करने के आते वक्त अपशगुन कहलाती हैं, बल्कि उन छींकों की जिनका कोई ना कोई वजह होती है। डिटेल में जाने से पहले आपको याद दिला दूँ आपका बोनस टिप वीडियो के एंड में। अब ध्यान दीजिए, जब हम सांस लेते हैं तो नाक हमारा उस हवा को छानता है और डस्ट और जर्म्स आने से रोकता है। बट कभी कभी ये सब जब बहुत इकट्ठा हो जाते हैं तो इरिटेट करते हैं हमारी नेज़ल म्यूकस मेम्ब्रेन को, जिसकी वजह से अचानक ही छींकें आ जाती हैं। छींकें आने की सबसे कॉमन वजह है एलर्जेंस, जो एलर्जी कॉज करते हैं, जैसे कि डस्ट, पोल्यूशन और पॉलन ग्रेन्स। अगर इन वजहों से छींकें आती हैं, आप अवॉइड करना चाहते हैं तो मास्क ज़रूर यूज़ करें। नेक्स्ट कॉमन रीज़न होता है इन्फेक्शंस, वायरल या बैक्टीरियल। जैसे कोल्ड या फ्लू की शुरुआत छींकों से ही होती है। ठंडी हवा की वजह से भी छींकें आ सकती हैं। और साइनसाइटिस, नेज़ल पॉलिप्स और डीएनएस, डिविएटेड नेज़ल सेप्टम, नाक की हड्डी टेढ़ी होने की वजह से नेज़ल म्यूकस मेम्ब्रेन्स बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो जाती हैं। अब हमें ये समझना है कि अगर हम क्विक फिक्स करेंगे तो करते ही रहेंगे, और अगर हम इससे हमेशा के लिए छुटकारा पाना चाहते हैं तो हमें इसका प्रॉपर ट्रीटमेंट करना चाहिए। चॉइस हर बार आपकी ही होगी। कुछ होम्योपैथिक रेमेडीज़ के बारे में मैं आपको बताती हूँ। सबसे कॉमन कॉज एलर्जिक राइनाइटिस में सबसे पहले मेडिसिन आती है अरेलिया रेसिमोसा, जिसमें बहुत सारी छींकें और साथ ही बहुत पतला पतला जलने वाला ज़ुकाम। ऐसा ही हाल आर्सेनिक एल्बम में होता है, जो एलर्जिक राइनाइटिस, स्पेशली पॉलन ग्रेन्स। आर्सेनिक एल्बम के पेशेंट्स को बाहर जाते ही छींकें शुरू हो जाती हैं और साथ ही पतला पतला जलने वाला ज़ुकाम। नाक के यहाँ सारा जलन, रेडनेस स्टार्ट हो जाती है और साथ ही नाक भी बंद महसूस होता है। मुंह से सांस लेनी पड़ती है और छींकें मारते मारते बुरा हाल हो जाता है, कोई आराम नहीं मिलता। इसी के बहुत करीबी मेडिसिन है एलियम सीपा, जिसमें आँखों से भी पानी और नाक से भी पानी छींकों के साथ, और ये भी एलर्जिक राइनाइटिस में और पॉलन ग्रेन्स के सीजन में होता है। आँखों में तो बिल्कुल जलन नहीं होती, लेकिन नाक का बुरा हाल, सूजा हुआ नाक और लाल हो जाता है, साथ में जलन। इन्हें खुली हवा में राहत मिलती है या ठंडी हवा में। घर के अंदर या कमरे के अंदर, ऑफिस के अंदर तो इनका बुरा हाल हो जाता है। एलियम सीपा में पॉलिप्स की भी टेंडेंसी होती है। यूफ्रेशिया का हाल इनके बिल्कुल ऑपोजिट है। उनको जलन आईज में होती है, आईलिड सूजी हुई, लाल, और नाक में कोई जलन नहीं, बहुत पतला पतला डिस्चार्ज ही है छींकों के साथ। आराम इनको भी खुली हवा में ही मिलता है। जलसीमियम में छींकें वायरल इन्फेक्शन या फ्लू की वजह से होती हैं, साथ ही पतला पतला वाटरी डिस्चार्ज, फीवर और हेडेक भी होता है। जलसीमियम में टर्बिनेट्स की भी स्वेलिंग हो जाती है। काली आयोड में साइनसाइटिस के साथ छींकें होती हैं और नाक का टिप बिल्कुल रेड हो जाता है। इनको भी बंद कमरे में प्रॉब्लम होती है और खुली हवा में राहत मिलती है। नक्स वोमिका की तो सुबह ही छींकों से होती है। उन्हें घर के बाहर प्रॉब्लम होती है और घर के अंदर राहत मिलती है। दिन भर तो नाक बहता रहता है और रात में नाक बंद हो जाता है जब सोने का समय आता है। नक्स वोमिका में एक पेक्यूलियर सा सिम्टम है ओवर सेंसिटिवनेस टू स्मेल। फॉस्फोरस के पेशेंट्स तब तक ठीक रहते हैं जब तक उनके हाथ पानी में नहीं जाते। जैसे ही पानी में हाथ डालते हैं वैसे ही छींकें शुरू, और साथ साथ कभी कभी नोज ब्लीड्स भी हो जाते हैं। फॉस्फोरस में नेज़ल पॉलिप्स भी पाए जाते हैं। अब देखिए सबैडिला में क्या होता है। जैसे ही वो ठंडी हवा में जाते हैं बाहर, वैसे ही उन्हें स्पास्मोडिक छींकें शुरू हो जाती हैं, लगातार एक के बाद एक छींक, बुरा हाल, और उन्हीं में वर्म्स की टेंडेंसी भी पाई जाती है, और ये एलर्जिक राइनाइटिस में काम आती है पॉलन ग्रेन्स की वजह से। साइलिशिया में क्रॉनिक स्नीजिंग की टेंडेंसी होती है। इसमें डीप रूटेड पैथोलॉजीज इन्वॉल्व होती हैं, जैसे कि बोन्स। सुबह इनको प्रॉब्लम ज़्यादा होती है, छींकें लगातार आती हैं,
छींकों के साथ जुकाम, जुकाम के साथ लॉस ऑफ स्मेल भी होती है। और साइलेशिया का एक बहुत ही टिपिकल सा सिम्टम है, उनको टिप ऑफ नोज़ पे बहुत इचिंग होती है बिना किसी कारण के, बस यूं ही लगातार। अब बारी है आपके बोनस टिप की। अगर छींक आ ही नहीं रही, सिर्फ महसूस हो रही है जैसे नाक में कुछ अटक गया है, खुजली हो रही है, लेकिन छींक आ नहीं रही, इन इफेक्चुअल स्नीजिंग कहते हैं जिसे, तो आपकी मेडिसिन है आर्सेनिक। हाँ, एक बात और, स्नीजिंग को स्टर्नुटेशन भी कहते हैं। होम्योपैथी और एक्सपीरियंस का सागर तो बहुत है। फिर मिलेंगे। स्टे कनेक्टेड, स्टे हेल्दी, जुड़े रहें, स्वस्थ रहें। थैंक यू।